अस्सलाम ऑल फ्रेंड्स, क्या हाल है। बाटा आर्टिस्ट चैनल में आप देख सकते हैं कि आज शाहजी बर्ड गैलरी में आया हूँ। तो ये निशाताबाद के पुल के पास है शॉप इनकी। रबनो आज भाई का नाम है। तो इनके पास देखते कौन कौन से बर्ड अवेलेबल है और उनके पास एक्सेसरी वगैरह कौन सी अवेलेबल है और उनकी प्राइस वगैरह क्या चल रही। चलाएँ देखते सलाम तो लेते और उनसे चलते हैं। तो भैया ये सील मुर्गी है। जी सील मुर्गी है। तो इनकी मियाँ वाली नस्ल की मुर्गी मियाँ वाली नस्ल की सही। इसकी प्राइस वगैरह क्या चल रही है। है। डिफरेंट प्राइस है इनकी, जिस तरह बर्ड होता है उस तरह का रेट होता है। सही। तो इसकी तकरीबन एज क्या होगी। इनकी तकरीबन ये ब्रीडर की अब ये ब्रीडर की मैंने देखी बड़ी जो ये फीमेल है तकरीबन 6,000 रुपये की हाजी माचा बैग दे रही है। ये 6,000 की आपको छोटी पट्टी है ऐसी कि ये 3,000 रुपये की आपको मिल जाएगी। सही। ये 3,000 की मिल जाएगी। और ये वाली जो फीमेल है ये आपको 3500 रुपये की मिल ये जाएगी। 3500 की मिल जाएगी। ये वाली 6,000 की। फैंसी बर्ड्स भी होते हैं वो भी आपको सही। इसके अलावा ये नीचे डक्स वगैरह ये आपको 8,000 रुपये की मिल जाएगी चारों पीस। इसमें 8,000 के मतलब चारों पीस मिल जाएंगे। 3 फीमेल है और एक मेल है मतलब देख सकते हैं। इसके अलावा नीचे ये आप प्ले मोड मिल जाएगा तकरीबन 6500 रुपये का। 6500 का मतलब से कोई आएगा तो हम 6,000 रुपये की दे देंगे। 6,000 का। तो इसकी एज क्या होगी तकरीबन। ये तकरीबन ये ब्रीडर मेल है और ये तकरीबन यंग मेल है अभी। इसकी आप हाइट देखें, इसकी आप वेट देखें तो मेरा ख्याल है माशाल्लाह कम से कम भी 4-5 केजी का वेट होगा। और ये बैंटम है। ये बैंटम नहीं है सर, ये जो है ना जापानी जिसको कहते हैं, ये दोनों मेल हैं। सही। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मेल है। ये 4,000 रुपये का पीस है। सही। तो इसमें ये फीमेल आपके तवज्जो से अगर कोई हमारे पास आएगा तो हम 3500 रुपये का भी दे देंगे। सही। तो इसमें फीमेल मिल जाएगी। फीमेल भी अगर कस्टमर कहेगा तो मुझसे परचेज कर देंगे। तो कार्गो वगैरह कितनी करवानी है। अल्हम्दुलिल्लाह कार्गो जहाँ भी जिस सिटी में भी आप कहेंगे वो कार्गो सही। कार्गो भी अवेलेबल है। अंदर देखते हो इसके बाद कौन सी एक्सेसरी अवेलेबल है। ये इनकी शॉप है, ऊपर एक्सेसरी वगैरह लगाई हुई देखते हैं। और आ जाए तो ये भाई दिखाते हैं। ये ब्लॉक्स वगैरह पड़े हुए हैं। ब्लाउज कैल्शियम ब्लाउज पड़े हुए हैं, कलेक्टिव ब्लाउज भी हर तरह के पड़े हुए हैं जिस तरह की कस्टमर में परचेज करना। तो इनकी प्राइस क्या चल रही है। देखिए यूनिक बर्ड वालों का पड़ा हुआ है। सही। ये 180 का, अगर आपके तरफ से कोई आएगा तो मैं 150 का दे दूँगा। सही। ये देख सकते हैं के रंग वगैरह बड़े हुए ग्रे कलर इम्पोर्टेड है। ये इम्पोर्टेंट रंग है और ये जो है ना मेरे पिजन के लिए इस्तेमाल होते हैं। सही। ये हमारे अपने तैयार किए हुए रंग हैं। तो इनकी प्राइस क्या है। कुल्फी वगैरह पड़ी हुई है 100 रुपये का पीस है ये। सही। 100 रुपये का पीस। और ये कुल्फी पड़ी हुई है कैट फूड जो कैट फीड है। इसके अलावा एग्स वगैरह नेस्टिंग वगैरह। और ये बॉक्स जो ऊपर पड़े इनकी क्या प्राइस है। ये 250 रुपये का आपको बड़ा मिल जाएगा और जिसमें छोटा साइज है वो आपको 200 रुपये का मिल वो छोटा पड़ा वो 200 का, ये बड़ा 250 आपको मिल जाएगा। इसके अलावा ये देख सकते हैं आपको ये फिश फीड मिल जाएगी। इसकी कितने ग्राम का पैकेट है। ये 100 ग्राम का इसकी प्राइस क्या है। ये आपको 350 रुपये मिल जाएगा। 350 का। सही। इसके अलावा मेडिसिन वगैरह पड़ी हुई है तमाम जानवर की। सारी मेडिसिन अवेलेबल है इनके पास A to Z। और ये एग्स वगैरह जो यानी कि एग वगैरह नहीं दे रही उनके लिए ये मेडिसिन पड़ी। इनकी प्राइस क्या है मेडिसिन की। मेडिसिन डिफरेंट प्राइस में है, कोई 150 का है, 200 का, इस तरह सही। डिफरेंट प्राइस है देख सकते हैं। इसके अलावा बर्तन वगैरह पड़े हैं हर तरह के। हर तरह के बर्तन वगैरह पड़े, प्लास्टिक के, स्टील के, लोहे के, देख सकते हैं आल्टो वाले के पास वगैरह आपको मिल जाएंगे। बॉक्सेस वगैरह मिलेंगे। तो स्टार्टिंग कहाँ से होती है बॉक्सेस की। इसमें बॉक्सिंग की स्टार्ट आपको होगा, ये बजरी का बॉक्स है, ये आपको 300 का मिल जाएगा। 300। सही। जो लवर्ड का है वो 400 का मिल जाएगा और जो कॉकटेल का है वो आपको 500 का मिल ये जाएगा। 500। सही। और ज़्यादा की फिश का लकड़ी में अच्छा बना हुआ है। सही। ज़्यादा फिश का ये वाला साइज वाला। इसके अलावा ये ड्रिंकर पड़े हैं, सही। ये ड्रिंकर पानी के लिए होते हैं, ये बाहर से केजेस में लग जाते हैं। सही। ये ड्रिंकर आपको मिल जाएगा 120 में। इसके बाद ये पड़ी हुई डब की। सही। डब के आग के लिए डब की ये नेक्स्ट बॉल है। सही। ये आपको 130 में मिल जाएगा। सही। और ये देखिए ये बड़ी चीज़ है, ये पिजन्स के लिए है। जी पिजन के लिए भी यूज़ हो सकती है और मुर्गियों के लिए भी यूज़ हो सकती है। तो इसका साइज़ क्या है तकरीबन। ये तकरीबन मेरा ख्याल है कुछ 3 फुट में बना हुआ है। 3 फुट का 2.5 फुट का है तकरीबन देख सकते हैं। इसकी प्राइस क्या है। 1200 प्राइस है इसकी। 1200। और इसी में ये प्लास्टिक में बना हुआ है, ये भी काफ़ी फायदेदार है। सही। इसकी क्या प्राइस है। और इसकी ये वॉशेबल, आप इस चीज़ निकाल के ना ये इसको वॉश कर सकते हैं। ये देख सकते हैं माशाल्लाह ये आपको मिल जाएगा 1,000 रुपये। 1000 का मिल जाएगा माशाल्लाह देख सकते हैं। इसका साइज़ तकरीबन 2 से 2.5 फुट है। तो आगे दिखा दें क्या दिखाएंगे। इसके अलावा ये देखिए ये बर्तन स्टील वगैरह के बड़े हुए हैं। ये स्टील के बर्तन वगैरह पड़े हैं। सही। इसकी छोटे साइज में कोई बड़े साइज सही। में। प्राइस क्या स्टार्टिंग कहाँ से होती है इसकी तकरीबन। ये तकरीबन 150, 250, 300 के दरमियान। 150, 250, 300 के दरमियान है माशाल्लाह देख सकते हैं। इसके अलावा ये साथ में क्या पड़ा हुआ है। ये जो आजकल आपको पता है फीड बड़ी महंगी है। जी फीड काफ़ी बड़ा बॉल हमने बनवाया है, सही। ये आपको 400 रुपये मिल जाएगा। 400 में स्टील है किलो है। ये फीड ज़ाया नहीं होगी इसमें। सही। इसमें आप फीड डाल के 3 से 4 दिन अगर ना भी डालें तो कोई सही। इसके अलावा मिट्टी के बर्तन मिट्टी के बर्तन पड़े हुए हैं। सही। खाना पानी के लिए ज़्यादा लाना। सही। तो इसकी क्या प्राइस है। 150 रुपये प्राइस है। 150 रुपये। सही। इसके
अलावा हमारे पास हर किस्म के फीचर्स पड़े हुए हैं फैंसी। देखते हैं हैंड फीड आप दिखाना चाहिए अपनी हैंड फीड मैं आपको दिखाना चाह रही है, देखिए हैंड फीड सही है। कितने ग्राम का पैकेट है? जो इम्पोर्टेड फीडें आती हैं वो 35-38 रुपये किलो है। सही, ये बहुत अच्छी फीड हमने अपने फार्म पे यूज़ की हुई है। सही, ये आपको 1400 रुपये के जी मिलती है। 1400 की फीड, सही माशाल्लाह। इसकी पैकिंग जो है वो 900 ग्राम की है। सही। अगर आपके पास में कोई आएगा तो मुझे 1200 की मिलेगी। सही। इसके अलावा फर्स्ट जो है ये ऑस्ट्रेलियन पैकेट है, इसके लिए हमें ये एग्जीबिशन है, ये आपको 6000 रुपये का पेयर मिल जाएगा। 6000 का पेड़, सही। ये चिड़ियाँ छोटी हैं ज़ेब्रा पिंक, तो ये ब्रीडर पेड़ है, 1000 रुपये का ब्रीडर पेयर है सारे। सही, 1000 का ब्रीडर पेड़ 1000 रुपये में मिल जाएगा। ये आपको वाइट में मिल जाएगा 1200 रुपये का। सही। ये आपको डब मिल जाएगी 1500 रुपये का पेयर। ये डायमंड डब आपको आएगा तो वैसे हम 2500-2000 का भी पेयर सेल करते हैं। तो ब्रीडर पेड़ मतलब जी माशाल्लाह सारे हमारे होम ब्रीड है, सारे माशाल्लाह देख सकते हैं एक्टिव है, सारे उड़ रहे हैं। तो इसके अलावा ये पिजन पड़े हुए हैं, अमेरिकन पिजन है। अमेरिकन, ये 10,000 रुपये आपके पास पेयर का मिलते हैं। सही, परचेज करेंगे कस्टमर को आपका नाम इसके लेते अलावा ये कौन से है? हैं। ये है उनको कहते हैं किंग, अमेरिकन किंग। सही, अमेरिकन किंग। ये 10,000 रुपये का ब्रीडर पेयर है, इसमें एग लेइंग की हुई है। देखिए ये नीचे देख एग पड़े हुए हैं। अंडे वगैरह दिए। इसका प्राइस क्या है इसकी? ये आपको 10,000 का मिल जाएगा। अगर आपको तो बच्चों को आएगा तो उसको 8,000 का तो मिलेगा। ये बलून है, ये बलून है, जिसे मैकपाई कहते हैं। ये देखिए इसमें एग मैकपाई। लेइंग की हुई है। सही। ये भी आपको 10,000 का पेयर मिल जाएगा। 10,000 का पेड़, सही। इसके अलावा हमारे पास बीटर पेयर बड़े हुए हैं। ये रिंग नेक है, रिंग नेक है। ये रिंग नेक का 12,000 का पेयर मिल जाएगा आपको। सही, ये 2 फीमेल हैं, सही, ये आपको 4,000 के पर पीस मिल जाएगा। सही। इसके अलावा ये लव बर्ड पड़े हुए हैं। लव बर्ड में ब्लैक लव मार्क, बर्ड में ये ब्लैक मार्क नहीं है, इसको कहते हैं वाइल्ड लाइट का पीस, वो ये ब्लू है। सही, और जो दूसरे हैं ये फीचर है। फिशर, सही। ये फीचर आपको मिल जाएगा 3500 रुपये का पीस। 3500 का पेड़, सही। इसके अलावा ये ऊपर रॉ पड़े हुए इसके हैं। अलावा ये राह पड़ा हुआ है, एक पट्टा है और एक ब्रीडर फीमेल। तो इसकी प्राइस क्या ये है? जो ब्रीडर फीमेल है ये आपको 30,000 की मिल जाएगी, और ये जो पट्टा है ये आपको 22,000 का मिल जाएगा। सही। इसके अलावा ये प्लम बैट का सिंगल पीस पड़ा हुआ है, ये आपको 7,000 का। ये मेल है कि फीमेल है? ये मेल है। मेल है, सही। इसके अलावा ये नीचे पड़े हुए इसके हैं, अलावा हमारे पास केजेस वगैरह पड़े हुए हैं। सही। ये देख हर सकते तरह के केजेस। ये ऊपर आप जरा कैमरा मारे तो आप हैं, ये स्टार्टिंग कहाँ से भी छोटा वाला जो केज है इसका सबसे छोटा केज आपको मिल जाएगा। ये देखिए ये दिखा रहे हैं, सही। ये आपको 1200 रुपये का मिल जाएगा। ये 1200 में मिल जाएगा। इसमें दाना पानी की डब्बी वगैरह, स्टिक वगैरह सब कुछ लगा हुआ है, ये देख सकते हैं। ये देखिए। इसके बाद आपको डिफरेंट साइज में ये और दिखाते हैं अभी। ये देखिए। इसके बाद ये साइज एक पड़ा हुआ है। इसकी क्या प्राइस है? बड़े हुए ये आपको 1800 रुपये का मिल जाएगा। तो ये 1800 का मिल जाएगा, ये देख सकते हैं माशाल्लाह आल्टो। इसी तरह ये देखें, ये पड़ा हुआ है फिर 2200 का, ये 2500 का है, ये 2200 का है, ये 2500 का है, और ये आपको 250 3500 का मिलेगा। ये लार्ज जो है 500 का आपको मिल और इसके जाएगा। अलावा एक और बड़ी अच्छी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगी, ये साइकिल में बना हुआ है। सही, ये 2.5 फुट इसका पैक है। सही। 1.5 हाइट है, 1.5 बैक है। सही। इसकी प्राइस ये क्या कॉफी है? टाइप में बना हुआ है। ये 12,000 रुपये का, अगर आपको खुद से लगाएगा सही, 12,000 रुपये का दे देंगे। ये 12,000 का मिल जाएगा माशाल्लाह, इसमें देख आपको सकते सिंगल भी पीस मिल जाएगा, वो आपको 5,000 रुपये मिल हैं। जाएगा। ये देख सकते हैं इसकी शीशे वगैरह, ये बड़ी अच्छी चीज़ बनी है। देखें ये वेस्ट सेंसर करनी है, साफ करके 12 लाख रुपये। बिल्कुल सही। तो इसके अलावा ये 2 डोर है। ये देख सकते हैं मतलब दाना पानी के लिए सारे बॉक्स वगैरह लगाने सब कुछ लगा हुआ है, सही। इसके अलावा हर चीज़ तकरीबन इसके अलावा दाना वगैरह है। आपको दाना वगैरह भी हर किस्म के परिंदों का खुराक वगैरह हर तरह अवेलेबल है। सही। तो दाने का रेट क्या चल रहा दाने है? का डिफरेंट रेट है। जिस तरह देखें मंडी का रेट होता है उसी तरह मंडी का रेट के मुताबिक देना पड़ता है। तो लाल कंगनी का क्या रेट चल रहा है? लाल कंगनी इस टाइम 270 रुपये और जो बाजरा वगैरह है? बाजरा 110 रुपये किलो है। सही, और जो वाइट चीने हैं वो आपको मिल जाएगा 200 रुपये किलो। सही। ये देख सकते हैं मतलब ऑटो वाला A to Z दाना वगैरह अवेलेबल है इनके पास। इसके अलावा मटके वगैरह, बॉक्सेस वगैरह, कुछ भी आपको चाहिए सब कुछ मिल जाएगा। पिजन्स की एक्सेसरी वगैरह कुछ भी चाहिए ऑटो वाला मिल जाएगा। ये देख सकते हैं ऊपर कॉकटेल का ये पेड़ पड़ा हुआ है। ये कॉकटेल का मतलब लास्ट आपकी पेयर पड़ा हुआ है। सही। ये अगर तो आएगा तो 4,000 का पेड़ आपको 4,000 का पेड़ मिल जाएगा माशाल्लाह, देख सकते हैं ऑटो। तो ये प्लास्टिक के एग्स वगैरह पड़े हुए हैं, इनकी क्या प्राइस है? ये आप देखें यार कोई बात नहीं है, अलग अलग बढ़ते हैं। सही, ये जो आपको मिलेंगे पिजन के हैं, दूसरे पिजन के आपको मिल जाएंगे 40 रुपये के, सही, और जो मुर्गियों का ये 50 रुपये का है। सही, इसके अलावा ये बजरी का पड़ा हुआ है, ये आपको 30 रुपये में मिल जाएगा। सही। ये देख सकते हैं माशाल्लाह ऑटो वाली। ये मेडिसिन का छोटा पैकेट पड़ा हुआ है, ये हैंड फीड का हैंड फीड ये नहीं, ये हैंड फीड ये ब्रीडिंग फार्मूला है। ब्रीडिंग फार्मूला है, ये आपका अपना बनाया है? जी, ये नहीं हमारा बनाया, यूनिक बर्ड वालों का है। सही, यूनिक बर्ड वाला है। ये आपको 1200 रुपये का मिल जाएगा। 1200 फार्मूला है, बहुत अच्छा फार्मूला है, सही। खुद अपने शूट से यूज करते हैं। सही। इसके अलावा ये पड़ा हुआ है, ये क्या चीज़ है? इसके अलावा ये मेडिसिन के लिए बनाई हुई है, यानी मेडिसिन वगैरह आप पीसने के लिए? बनाना है आपको।
तो ये डिफरेंट साइज़ों में ये भी बड़ी है। सही, ये भाई है जहाँ है, तो इनका नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, तो किसी ने कुछ भी लेना है या ड्रेस वगैरह पूछना है, इसको कॉल वगैरह कर सकते हैं। ये देख सकते हैं इनकी आल्टो वाल मैक्सिम वगैरह A to Z एक्सेसरी वगैरह इनके पास अवेलेबल है। ये देख सकते हैं इनकी शॉप आल्टो वाल, ये देख सकते हैं। जहाँ से हमने जॉब बनाई है किसी कस्टमर को शहर जाने की जरूरत नहीं पड़ी, सही, हर चीज़ अवेलेबल है अल्हम्दुलिल्लाह, रेट भी मौजूद है। देख सकते हैं माशा आल्टो। तो ये निशाताबाद के पुल के शुरू में है, स्टार्टिंग ये निशाताबाद शुगर मोड़ है। सही, निशाताबाद शुगर मोड़। शुगर मोड़। सही, ये देख सकते हैं माशा नज़ अड्डे वाली मस्जिद। नज़ अड्डे वाली मस्जिद के पास है इनकी शॉप। तो अगर किसी ने लेना है नंबर स्क्रीन पे चला है, कॉल वगैरह। निशाताबाद पुल से जब उतरेंगे, उतरते साथ ही आपके लेफ्ट साइड पे ना, सही, अगर आप सिटी से आ रहे हैं तो लेफ्ट साइड पे उतरते साथ। ओके, आज के लिए इतना ही, इससे ज़्यादा देर से